लगवा लिया भाई बाइक में एग्जॉस्ट। आपका पुलिस आड़े में खड़ी है देख के कोई ना देखी जाएगी। और यो बताओ भाई, 2-3 बाइक और आ रही है आज, चलते तो देखते हैं भाई क्या है सीन जाके क्या नहीं है। चलो भाई चलो, रिएक्शन भी दिखाते हैं आज आपको, बहुत लाउड आवाज है। तो भाई मैं आ गया था ड्राइविंग पे और भाई मैं चला ही ना एक्टिवेट इसकी। यहाँ बाइक एग्जॉस्ट जब इसने लगवाया आवाज़ सुनाई मेरी एग्जॉस्ट की। आवाज़। अरे चलो भाई चलो, राइड पे चलते हैं, रिएक्शन लेते हैं थोड़े। चले गाइस, रोड पे चलते हैं, रोड पे मिलेंगे रिएक्शन पब्लिक में भी दिखाते हैं। बंदी कर लियो ना देख के। तगड़े रिएक्शन आ गए भाई, देखे होंगे दिखे होंगे बाकी तगड़े रिएक्शन ना लग रहे उड़ा। इसने गाड़ी नहीं जान दे और DLF में ना ट्यूशन उड़ाऊंगा तगड़े रिएक्शन बाढ़ होंगे। के बार आज बाकी आज है मंगलवार सोमवार पाउन तक है ट्यूशन के बालक पर एक बारी भाई पुलिस आने जा। और के मार बता दिले के तरह बाद में नहीं क्रेजी रिएक्शन आ रहा है। बाकी सुने पाछली गली तो चलता है काट मंडी आड़ी था। हां तो पतली सी गली है और होते चल ना फिर बता चल दो भाई तो अच्छा फिर लगेगा ना ना आज रिएक्शन ले लेते हैं। और देख
कैसे आए रिएक्शन कमेंट करके बताना, और ऐसे व्लॉग चाहिए तो दोबारा कमेंट करना। बाकी लाइक कर दियो व्लॉग ने और शेयर कर दियो। और बताइए भाई आपने मोटो व्लॉग ने बढ़िया अलग है या वो अपने नॉर्मल व्लॉग? बताइए भाई एक बार करके, फिर देखते हैं, प्रबंध करते हैं मोटो व्लॉग का भी। यस, वो कैमरे का वो लेके आऊंगे फिर उसका ना तो भाई मैं पकड़ कर बैठा था, हाथ वो ठर गए और पड़न हो जाएगा। गोप्रो लेके आवांगे गाइस।